हेलो दोस्तों, कैसे हो। आई होप आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि ये साउंड किंग एम्पलीफायर है वो आवाज़ कैसी देता है और उसमें हम माइक से किस तरह बात कर सकते हैं और ये कितनी इको की क्वालिटी है वो हम देखेंगे। दोस्तों, आज हम इसमें टेस्ट करेंगे इको में वॉइस कैसी आती है। तो आप सब हमारे साथ वीडियो में बने रहिए। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरा पहला वीडियो आप तक पहुंचे। दोस्तों, आज हम देखेंगे इसमें साउंड टेस्ट किस तरह होता है और ये एम्पलीफायर किस तरह वर्क करता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, देखिए देखिए खूबसूरत डिस्प्ले है इसकी और ये इसकी बहुत ही अच्छी है। देखिए, हेलो हेलो, देखिए दोस्तों, हेलो दोस्तों, मैं एम्पलीफायर के सामने खड़ा हूँ फिर भी कोई नॉइस नहीं आ रही और इको भी अच्छी तरह काम कर रहा है। शायद आपको सुनाई देता होगा। देखो इसकी वॉइस क्वालिटी कितनी अच्छी है। ये एम्पलीफायर बहुत ही अच्छा है। दोस्तों, आप भी लेना चाहे तो ले सकते हैं। दोस्तों, देखिए ये है मेरे पास 10 इंच के सबवूफर है दो और 100 वोल्ट के है। देखो ये एम्पलीफायर में से किस तरह की आवाज आ रही है, आप बताना कि आपको कैसी लग रही है इसकी आवाज। देखो, और हम इको को थोड़ा बढ़ाएंगे। हेलो, देखो इसका कितना अच्छा इको है। दोस्तों, देखिए इसका इको कितना अच्छा है। ये एम्पलीफायर बहुत ही अच्छा वर्क करता है और देखिए साउंड क्वालिटी इसकी कितनी बेहतरीन है। दोस्तों, तो दोस्तों आपने देख ही लिया होगा कि इसमें हम माइक लगा कर गाना प्रैक्टिस कर सकते हैं अच्छी तरह। तो हमारे लिए ये बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर है। दोस्तों, ये दोनों का काम करता है। आपके घर में पूजा हो, हवन हो तो ये बिल्कुल उसमें चलेगा। दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं होगी और आप घर में गाना बजा सकते हैं इसमें और इसमें प्रोग्राम भी आप कर सकते हैं। तो होम पर्पस के लिए बहुत ही अच्छा है दोस्तों ये एम्पलीफायर। तो दोस्तों, आपको ये एम्पलीफायर अच्छा लगा हो, इसकी वॉइस अच्छी लगी हो तो दोस्तों प्लीज़ कमेंट में बताना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मेरे चैनल को लाइक कर देना। दोस्तों, आप सबका धन्यवाद। जय हिंद। हेलो दोस्तों, कैसे हो। आई होप आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आपके लिए एक नया वीडियो में लाया हूँ। दोस्तों, मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। दोस्तों, आज मैंने ऑनलाइन एक एम्पलीफायर मंगवाया है, देखते हैं कैसा आया है। देखिए दोस्तों, ये बहुत अच्छी तरह पैकिंग किया हुआ है। देखिए दोस्तों, बहुत अच्छी तरह पैक किया हुआ है। देखिए दोस्तों, वीडियो में मज़ा आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। देखिए दोस्तों, ये एम्पलीफायर मैंने www.doggy साउंड कॉम से मंगवाया है और ये बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर प्रमोट करता है।
दोस्तों इस एम्पलीफायर की साउंड टेस्ट आपको देखनी हो तो मेरे दूसरे वीडियो पे देखिए। दोस्तों साउंड किंग का ये एम्पलीफायर है 2500। देखिए दोस्तों इसमें एक केबल आया है और ये मैनुअल भी आया है। दोस्तों देखिए ये साथ में, और देखिए किस तरह का एम्पलीफायर है। दोस्तों ये केबल आया है दोस्तों इसमें, और देखिए दोस्तों ये किस तरह का एम्पलीफायर है। देखिए बहुत ही अच्छा लुक है दोस्तों। देखिए दोस्तों हम इस एम्पलीफायर को ओपन करते हैं और देखते हैं कि कैसा है। दोस्तों इस एम्पलीफायर की साउंड टेस्टिंग हम अगले वीडियो में करेंगे, तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बाजू में बेल आइकन है उसे दबा दें। देखिए किस तरह का लुक है। देसी दोस्तों बहुत ही प्यारा लुक दे रहा है, ये बहुत ही अच्छा क्वालिटी में है।